भारत का नया संसद भवन, हमारी उम्मीदों का नया घर, हमारे संविधान को संभालने वालों के लिए एक ऐसा घर जहां 140 करोड़ हिंदुस्तानी एक परिवार हैं। ये नया घर इतना बड़ा हो कि इसमें देश के हर प्रांत, प्रदेश, गांव, शहर, कोने कोने के लिए जगह बन सके। इस घर की बाहें इतनी चौड़ी हों कि देश की हर जाति, प्रजाति, हर धर्म को प्यार कर सके। इसकी नजर इतनी गहरी हो कि देश के हर एक नागरिक को देख सके, जान सके, उनकी समस्याओं को पहचान सके। यहां सत्यमेव जयते का नारा स्लोगन नहीं, विश्वास हो। यहां अशोक चक्र का हाथी, घोड़ा, शेर और खंबा लोगो नहीं, हमारा इतिहास हो। It is said that a parliament is to the nation what the soul is to the body. My sincerest prayers that the soul of democracy remains robust in its new home and continues to foster liberty, fraternity, and equality for ages to come. May this new abode of democracy build a new age that is renowned for its scientific temper and empathy for all. A new parliament for a new India, but with the same age-old dream, the glory of India, of our nation.